अरे यार, ये तो मेरी कोल्ड ड्रिंक खत्म हो गई और मेरी प्यास भी नहीं बुझी। अरे ये क्या, इसमें फेंकते ही मुझे दो दो नई कोल्ड ड्रिंक मिल गई। पीने का तो जुगाड़ हो गया, खाने का भी कर लेता हूँ। अरे यह भी डबल हो गया। अब नोटों की गड्डी फेंकता हूँ, यह भी डबल हो गया। एक काम करता हूँ, सब कुछ ही डबल कर लेता हूँ जितने सामान है मेरे पास। अरे कुछ आ नहीं रहा है, सब कुछ चला गया। ओह, तो ये बंदा कर रहा था मेरे सारे पैसे और सामान लेके भाग रहा। पकड़ो पकड़ो पकड़ो, कोई तो पकड़ लो, मैं तो लुट गया भैया।